Welcome back to my channel. Once again, along with my friends, I'm here in Meghalaya. So today, नया जगह में जा रहे हैं हम लोग. दूसरा का रील्स देख देख के अच्छा लगा तो हम लोग भी अभी माखरम वैली जाएगा. तो हम लोग निकल पड़े हैं पेटी बांध के, स्कूटी भी रेंट में लेके. तो हम लोग जा रहा है कमल चबाते हुए. तो देखते हैं कैसा है. रील्स में जैसा दिखाया है वैसा है कि नहीं रियलिटी में. रियलिटी चेक करने जा रहे हैं हम लोग. आज में व्लॉग भी बहुत दिनों से नहीं बनाया था, साल ही हो गया शायद. वैसे तो आप लोगों को मेरा व्लॉग इतने पसंद नहीं है, लेकिन भी हम व्लॉग बनाने अच्छा लगता है. लेकिन भी पैसा नहीं है, अगर घूमने नहीं मिलता है तो हम व्लॉग नहीं बना पाया. सो देखिए हम लोग वुडन ब्रिज तो हम लोग अभी क्रॉस कर लिया है. नज़ारा देख देख के बहुत सुंदर नज़ारा है. तो हम लोग अभी माखरम वैली तरफ जा रहे हैं. थोड़ा दूर है. मॉर्निंग गुवाहाटी से कितना बजे निकला था? मॉर्निंग गुवाहाटी से 6:30 शायद. सो नाउ इट्स ऑलरेडी 10:30 बट वी आर नॉट वी हैव क्रॉस हाफ वे. 30% we have to ride more. So we are heading towards, as fast as possible we need to reach there. After that we are heading towards new destination. You will get to see on my next vlog. This is just a vlog of Markham Valley. So here we are. We have already arrived at the entry gate. So it costs per person 30 rupees. So we have taken a ticket. If we want to take the vehicle, we can take it. It's our own risk, but road condition is not so good. So guys, this is the Markham Valley. This is the view of Markham Valley. Traveled 150 kilometers and got this view. Hello guys, welcome back to Vlog with Aris. So this is the Markham Valley everyone was talking about. Today finally I came here to take some hype. So this is what it is. So guys, हम लोग मकरम वैली से निकल गया है. We are already out of Markham Valley because हम लोग नया जगह में फिर जाना है. वहाँ पे हम लोगों ने बुकिंग किया है तो रात होने का पहले पहुँचना पड़ेगा. क्योंकि कल सुबह में हम लोगों को सनराइज़ देखना है ना. हम लोग अभी जा रहे हैं फिर से नोंगजरोंग. तो नोंगजरोंग यहाँ से लगभग 75 किलोमीटर है. तो हम लोगों को वहाँ पे एटलीस्ट 5 o'clock से पहले पहुँचना पड़ेगा, क्योंकि रास्ता का हालत बहुत ख़राब है और मौसम भी बहुत फॉगी हो जाता है ना. इट्स टर्न्स टू बी वेरी फॉगी, सो वी हैव टू रीच फास्टर. सावधान रहिए सब लोग, सतर्क रहिए. रास्ता बहुत स्लिपरी है. सो गाइस, we're heading towards Nongzrong as I said. So let's see tomorrow morning how it turns out.